हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू। कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, आज हम ये मोहित की गोट फार्म पे बैठे हैं और आप देख सकते हैं ये एक गोट है, बकरा है जो आप देखते हैं, देख सकते हैं ये। वो अभी ये तो जान ही नहीं छोड़ रहा है, पीछे आ रहा है वो। और ये डिफरेंस गोट फार्म पे आ गई है। ये इसको भगाओ भगाओ इसको। ये देख सकते हैं आप अभी गोट फार्म पे। हाँ, बहुत सारी डिफरेंट